25 से 30 हज़ार के बजट में सबसे बेस्ट रेफ्रिजरेटर एलजी का 272 लीटर्स का 3 स्टार डबल डोर रेफ्रिजरेटर आ जाता है। अभी काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल है। वहीं अगर हम दूसरे ब्रांड्स की बात करें तो इतनी कैपेसिटी कोई और रेफ्रिजरेटर हमें नहीं प्रोवाइड करता है। इसमें अगर आप देखेंगे तो आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाएंगे। इसमें इनबिल्ट स्टेबलाइजर मिल जाता है, साइलेंट ऑपरेशंस मिल जाते हैं। इसका जो बैक है वो क्लीन है, जो कि हमें सैमसंग के रेफ्रिजरेटर में आजकल नहीं देखने को मिलती है। और इसका जो लुक है वो भी काफ़ी शानदार है। अगर आपको ये रेफ्रिजरेटर बाय करना है तो आप मेरे कमेंट सेक्शन की लिंक से जाके बाय कर सकते हैं, वहाँ पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा।